टूनी सब्जी की टोकरी। अरे मैं भी केला लाया। और ले बर्गर। अरे मैं तुम्हारे लिए ग्रेप्स लाया। ए टूनी ले मेरे से ओनियन या प्याज ले ले। नहीं नहीं मेरे से 500 रुपए ले लो और मैं थक जाओ। ले चंदा मामा मेरी हेल्प करे, मुझे बचाओ, इन दोनों के बीच में फंस गई हूँ, क्या करूँ? कोई मेरी मदद करो, कोई करो। देखो टूनी चिड़िया, हेल्प तो मैं तुम्हारी कर दूंगा। पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करवाओ और वीडियो को लाइक करवाओ, इसे शेयर भी करवा दो, फिर मैं तुम्हें बहुत अच्छा रास्ता बताऊंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे अच्छे दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से। फिर इसमें चंदा मामा बहुत अच्छा रास्ता बताएगा, एक बटन दबाने में आपका क्या जाता है, कर दो। अरे वाह टूनी चिड़िया, तुम्हारे प्यारे अच्छे दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब करना शुरू कर दिया है और वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं और जरूर पक्का करेंगे। देखो जो तुम्हारे पीछे बूढ़ी टूनी बैठी है वो तुम्हारी दोस्त बनेगी, इसके साथ चली जाओ तुम।